أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب صدق الله العلي العظيم एक और बलंतर सलावत। कुरान हकीम के सूरह मुबारक आले इमरान की इस मुख्तसर लेकिन इंतहाई फिक्रंगेज और मजमून के लिहाज से इंतहाई जामिअ आयत की रोशनी में इस अशरे मुहर्रम में जो उन्वान गुफ्तगु कायम किया गया था वो था राज़ कुदरत और हुसैन। हरचंद के बाद सवालात दरमियान में ऐसे आ गए कि फिर उन सवालात की वजाहत और उनके जवाब देने के ऐसे मजामीन सामने आए कि फिर ये मज़मून जो असल मौजू था उसका हक अदा ना हो सका। हरचंद के कुछ मुकदमाती मसाइल कुछ तमहीद कुछ इशारात किए गए लेकिन और जो सवाल भी हुआ वो भी मौजू से बराह रास्त मरबूत न था लेकिन इतना मौजू से बेगाना भी न था, इसलिए कि इस कायनात में कायनात कसरत में सबसे बड़ा राज कुदरत खुद मसले विलायत व इमामत है। लेकिन जब राज़ कुदरत की बात ये तरकीब सामने आती है तो ज़हन तकवीनी असरार की तरफ ज़्यादा जाता है, हालांकि तकवीनी असरार भी असरार हैं और तशरीई असरार भी असरार हैं। इमामत और विलायत का मौजू वो है जो तकवीनी एतबार से भी अहम है और तशरीई एतबार से भी अहम है। आज भी सिर्फ चंद इशारे ही मुमकिन हो सकेंगे चूँकि वक्त की महदूदियत भी है। ख़ुद ये आयत करीमा जिस मकाम पर है सूरह आले इमरान में इन्न फ़ी ख़ल्क़ अस्समावाति वल अर्ज़ि वाख्तिलाफ़िल लैल वन्नहार
لآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا. یہ جو سلسلے آیات ہیں یہ سلسلے آیات پانچ آیتیں, اس سے متعلق بس ایک نقطہ ذکر کر دوں اور اسے اہل سیر و سلوک, اہل ذکر, اہل دعا اپنے لیے ایک ہدیہ ثمینہ سمجھیں گے, ایک انتہائی قیمتی ہدیہ. احادیث میں, روایات میں ان آیات کی تلاوت کا ایک خاص وقت مقرر ہے اور وہ یہ ہے کہ سحر میں جب انسان بیدار ہو, نماز فجر سے قبل, اس وقت آسمان کی طرف نگاہ کر کے ان آیتوں کی تلاوت کرے اور اس کے بعد آداب و سنن و واجبات طہارت وغیرہ ادا کرنے کے بعد جب اذان دے اور نماز نافلہ صبح پڑھ لے, نافلہ فجر, تو نماز صبح, فریضہ صبح سے پہلے اور نافلہ فجر کے بعد پھر سجدے میں ان آیتوں کو پڑھنے کی بہت تاکید کی گئی ہے. اور جو حضرات اس تلاوت کے پابند ہیں, جو اہل سیر و سلوک, جو اہل ورد و دعا پابند ہیں, وہ یہ کلیدی مطلب بیان کرتے ہیں کہ ان آیتوں کی تلاوت کی ایک تاثیر یہ ہے کہ انسان اگر مداومت کرے, مداومت یعنی لگاتار پڑھے, ناغا نہ کرے, چھوڑے نہیں, مسلسل پڑھے, اس ذکر کے ساتھ حق وفا ادا کرے, تو پھر اسرار کائنات اور رازہائے قدرت اس پر اس طرح منکشف ہوتے ہیں, اس طرح آشکارا ہوتے ہیں کہ جو چیزیں ان آنکھوں سے نظر نہیں بھی آتی ہیں وہ بھی اس کے پرسپشن میں اس طرح آتی ہیں جیسے آنکھوں سے دیکھی ہوئی حقیقت ہو. تو کم از کم یہ ایک نسخہ نورانی محفوظ رکھیے گا کہ حق سبحانہ و تعالی نے جو وعدہ فرمایا ہے دوسرے مقام پر, سنوریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, ہم انہیں دکھائیں گے اپنی نشانیاں آفاق میں اور ان کے نفوس میں, یہاں تک کہ ان پر یہ واضح ہو جائے کہ وہ حق ہے. اس نے ایک طرف وعدہ کیا اور ایک طرف ان آیات کی تلاوت میں یہ تاثیر رکھ دی. تو ان آیات کی تلاوت سے انسان اپنے نفس کے اندر بھی آیات الہی کو زیادہ سے زیادہ کشف کر سکے گا, خود اپنے نفس کے اندر. آپ کا یہ نفس جو بہت حقیر ہے لیکن لطف خدا شامل حال ہو جائے تو بہت عظیم ہے, تو اس نفس کے اندر بہت سے آیات منکشف ہوں گے اور پھر آفاق میں, کائنات میں. اور جب ایک عام انسان یعنی عام مؤمن و مسلم, ایک موحد ان آیات کی تلاوت مسلسل کرے اور اس میں یہ تاثیر پیدا ہو کہ وہ ان حقیقتوں کو جان لے جو حقیقتیں ان آنکھوں سے نظر نہیں آ سکتی, اور بالکل کشف کہتے ہی اسے ہیں, کشف کے معنی یہ ہے کہ پردہ ہٹ جائے, تو جو چیزیں آنکھوں سے نظر نہیں آتی وہ بھی اس طرح پرسپشن میں آ جاتی ہیں کہ معلوم ہوتا ہے ان آنکھوں سے دیکھی ہوئی حقیقتیں ہیں.
तो जब एक आम रियाजत करने वाले को ये इनाम इलाही मिलता है तो ये बताइए कि जो जान कुरान हो, जो मुसम्मा कुरान हो, जो कुरान का मुखातब अव्वल हो और जो खतीब कुरान के लिए भी मंजिल नफ्स हो, जहाँ खतीब कुरान हजरत सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी से मिन्नियत का रिश्ता रखने वाले अफराद हों, आइनियत का रिश्ता रखने वाले अफराद हों, उन अफराद के अंदर किस कदर गंजीना इल्म होगा और उनका रिश्ता हक सुभानहु व तआला से कितना मजबूत और मुस्तहकम होगा और कौन सा राज कुदरत है जो उनसे पोशीदा रह जाए, चाहे वो खुद सरवर कायनात हजरत खत्मी मर्तबा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और चाहे वो उस शहर इल्म के दर हजरत अमीरुल मोमिनीन साहिब मिंबर सलूनी अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम हो, सलामुल्लाहि अलैहा की शख्सियत हो, इसलिए कि मैं ये अर्ज कर चुका हूँ इससे पहले कि जिस तरह बाबे शहर इल्म अली हैं उसी तरह एक बाबे शहर इल्म फातिमा हैं। चाहे फिर हजरत हसनैन अलैहिस्सलाम की शख्सियतें हों, चाहे वो सिब्त अकबर हजरत अबू मोहम्मद हसन मुश्तबा हों और चाहे वो शहीद आज़म सैदुलशहदा सिब्त मिनल असबात हजरत इमाम अबू अब्दुल्लाह अल-हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ाते गिरामी हों, इनमें से हर एक बाबे शहरे इल्म है और हर एक खजीना दारे असरारे मशीयत है, हर एक गंजीनाए राजाए कुदरत है और इन्हें अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अमीन बनाया ही इसलिए है कि इनमें अमीन बनने की पूरी सलाहियत थी। मुमकिन न था कि कोई राज इलाही बेजा इफ्शा हो जाए, मुमकिन न था, जहाँ राज इफ्शा नहीं होना था वहाँ ये बिल्कुल इस तरह रहते थे खामोश जैसे मोहर बलब हों, लेकिन जहाँ राज के इफ्शा करने की ज़रूरत होती थी वहाँ इस तरह बहता हुआ सैल रवा होता था इल्म का कि जिसका जी चाहे आकर इस्तेफादा कर ले और तिश्नगी बुझा ले और सैराब हो जाए। राज हाय कुदरत किस तरह हक सुबहानहु व तआला किसी को अता फरमाता है, इसकी मिसाल अगर मैं अर्ज करूं, दो वसायत तो मैं अर्ज कर चुका हूं शुरू की मजलिसों में कि एक तो आपकी अपनी कोशिश है, जिद्दोजहद है, आपकी अपनी स्टडी है और रिसर्च है, इसके नतीजे में भी जो आप कशफ करते हैं, जो आप डिस्कवर करते हैं, आप नाज करते हैं, वो आपकी मेहनत है। दुनिया में कोई भी रिसर्चर हो, कोई भी साइंटिस्ट हो, कोई भी किसी दीन मज़हब का मुल्हिद हो या गैर मुल्हिद, या मोमिन हो या गैर मोमिन,
मेहनत तो वो करता है लेकिन जब तक इज़्न इलाही ना हो राज उस पर मुनकशिफ नहीं होता। मुनकशिफ नहीं हो सकता राज। ये कुल्लिया कहाँ महफूज है? अगर आयतुल कुर्सी याद हो तो उसमें ये कुल्लिया महफूज है और ये ऐलान कर दिया गया है कि वो परवरदिगार वो है जो हर शय का इल्म रखता है लेकिन उसके इज़्न के बगैर कोई कुछ भी इल्म हासिल नहीं कर सकता। इसके अलावा दूसरे मकामात पर भी ये मतलब बयान किया गया है। जितना जितनी भी रिसर्च कर लें आप, जितना भी एक्सपेरिमेंट कर लें, जो आपके इल्मी रियाज का समरा है, जो नतीजा है, वो बग़ैर लुत्फ़ इलाही हासिल होने वाला नहीं है। लेकिन बहरहाल एक रास्ता ये है कि इंसान खुद रिसर्च करे। दूसरा रास्ता क्या है? वही का रास्ता है। जिस तरह रिसर्च के तरीक़े मेथोडोलॉजीज़ एक से ज़्यादा हैं, बहुत तरीक़े हैं, गुनागुन तजर्बे करता है इंसान, इंसान की फ़िक्र के की रविशें गुनागुन हैं, उसी तरह वही इलाही के भी मरातब हैं। एक वही वो है जो जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेकर आते हैं और उसमें से भी वो जो कुछ लेकर आते हैं वो सब कुरान के मतन में शामिल नहीं हो जाती। वही वही मतलू अलग है कि ये जुमले, ये फ़िक्रे, ये आयतें वो हैं जो ऐ पैगंबर आपको सुनाना है तहद्दी के साथ बतौर एजाज। लेकिन इसी के साथ ख़ुद इन्हीं आयतों की और इन्हीं तरकीबों की, जो तरकीबें कलम कुदरत ने ईजाद फरमाई हैं, उन तरकीबों की, उन इस्तियारों की, उन तशबीहों की, उन असरार की, उन इस्तिलाहों की, उन आयतों की एक तंजीली तफसीर है जो ख़ुद जिब्राईल अलैहिस्सलाम ही लेकर हुजूर पर नाजिल होते हैं। यानी जो एक रोज़ दो रोज़ कबल मैंने कहा था बतौर मिसाल कि फ़र्ज़ कीजिए या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक वइन लम तफ़अल फ़मा बल्लगता रिसालता। अब इसमें जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ही से तफसीर के साथ जो तंजीली तफसीर के साथ क़रअत है वो क़रअत ये है या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिका फी अलियिन وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ। तो ये फी अलीन रसूल ने अपनी तरफ से नहीं इजाफा किया है, मा उन्ज़िला की तफसीर भी रसूल ने अपनी तरफ से नहीं की है। ये वो तफसीर है जो तंजीली तफसीर है, ये तफसीर भी वहां से नाजिल हुई है। और ये बहस ये नहीं कि ये फकीर आपके सामने पेश कर रहा है। अजिल्ला उलमाए अहले सुन्नत ने खुद अपनी किताबों में और तफसीरों में ये तफसीर, ये बयान इसी तरह पेश किया है कि हक सुबहानहु व तआला की तरफ से तफसीर भी नाजिल होती थी, आयत भी नाजिल होती थी, मगर ये आयतें वो हैं जो मजमूए में दो दफ्तियों के दरमियान हैं, ये आयतें तहद्दी के साथ बतौर एजाज महफूज की गईं और वो तंजीली तफसीर सीनाए मुस्तफ़ा में महफूज थी। वो जिसको जब जितनी तफसीर बताना चाहते थे बता देते थे। आजकल हमारे इस्लामाबाद में जो बुजुर्गवार मुहद्दिस बुजुर्गवार अल्लामा बुजुर्गवार जनाब मौलाना हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा आयतुल्लाह शेख मोहसिन अली नजफ़ी, उनका तर्जमा और उनका हाशिया भी है जो बहुत मोतबर और बहुत काबिल मुतालआ है, बहुत काबिल इस्तिफादा है और बहुत से उलमा का है। तो इसको अगर जहन में रखें तो ये नमूने के तौर पर अर्ज़ कर रहा हूँ कि वो जो कुरान अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने पेश किया था
वो कोई और कुरान नहीं था, वो कुरान था यही, लेकिन उसके साथ तंजीली तफसीर मौजूद थी। और हमारे यहाँ अगर उस तंजीली तफसीर के साथ कुरान मिल्लत इस्लामिया के हाथों में होता तो फिर वाकयान कोई इख्तिलाफ ना होता। और ये मिल्लत इस्लामिया आज मुख्तलिफ किस्म के मुश्किलात में मुब्तला ना होती और पूरी दुनिया में नूर कुरान फैल चुका होता। ये भी अर्ज करता चलूं यहां पर कि इसमें भी हिकमतें हैं, मसलहतें हैं। हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वसलाम ने वो कुरान पेश किया, कबूल नहीं किया गया, तो इसके मानी यही तो हैं कि वो तफसीर जो तंजीली तफसीर थी, जो ज़बान मुबारक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से बयान हुई थी, जो अमीनुल्लाह हुज्जतुल्लाह फी अर्दही अमीरुल मोमिनीन मौलल मुवाहिदीन के कलम मुबारक से लिखी हुई थी, वो काबिल तहम्मुल न थी इनके लिए, वो इनके लिए काबिल तहम्मुल न थी। तो अब ये हुआ कि ये जो आयतें थीं जो लोगों के लिए बग़ैर तफसीर के रट लेना आसान था, ये तो उम्मत के हवाले हो गई, लेकिन वो तंजीली तफसीर अब सीनाए मासूम की अमानत हो गई। और वक्तन फवक्तन जिस मासूम को जब कोई अहल मिल गया तो तालीम फरमा दिया। और हमारे आप ये थी जो तंजील, वो और इसी बिना पे हम कहते हैं कि वो नुस्खा कुरान का मौजूद है, महफूज है सीनाए मासूम में भी और खजीनाए मासूम में भी। जब आखिरी मासूम जहूर फरमाएगा तो वो नुस्खा लेकर आएगा और उस वक्त तमाम आलम बशरियत की जहनी कैफियत ये होगी कि जितने तजर्बे कर चुके हैं वो तमाम तजर्बों के नतीजे देख चुके होंगे और इसलिए अब कोई राह बाकी नहीं होगी उनके लिए सिवाय इसके कि मासूम को कबूल कर लें और मासूम के कौल को कबूल कर लें। ये जुमला कभी मैंने गुजारिश किया था कि दुनिया मुख्तलिफ तजर्बे कर रही है, हुकूमतों में भी मुलुकियत का तजर्बा हुआ और फिर दुनिया मुलुकियत से बेजार हो गई, इश्तराकियत का तजर्बा हुआ और इश्तराकियत का अंजाम भी सामने आ गया, जमहूरियत के तजर्बे हो रहे हैं और जमहूरियत से भी आवाम बेजार के बेजार हैं। और हमारे यहाँ जमहूरियत की क्या तारीफ है, जमहूरियत में क्या मिल रहा है लोगों को, वो हमारे बुज़ुर्ग शायर उर्दू के अल्लामा जमील मज़हरी फरमा गए हैं, उन एक रुबाई है, रुबाई के सिर्फ दो मिसरे में नकल कर दूं कि उन्होंने फरमाया कि एक तख्त शही को टुकड़े टुकड़े करके, एक तख्त शही को टुकड़े टुकड़े करके हर टुकड़े से कुर्सियां बनाई तुमने। पहले ये था कि एक ममलिकत में एक बादशाह होता था और सबको उसी की नाजबरदारी करनी होती थी, अब तो हर कुर्सी पर बैठने वाला अपने को मुस्तकिल बादशाह समझता है, तो अब एक वक्त में अवामुन नास को बेचारों को कितने बादशाहों की नाजबरदारी करनी पड़ती है। बहरहाल और जमहूरियत से मुतालिक वो तबसरा भी मामूली नहीं है जो अल्लामा इकबाल ने फरमाया है, अल्लामा इकबाल का तबसरा भी बहुत कीमती है कि जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते हैं। तो दुनिया जो है मुलुकियत का शहनशाहियत का तजर्बा कर चुकी, दुनिया इश्तराकियत का इस्तेमालियत का तजर्बा कर चुकी, दुनिया जो है वो जमहूरियत का तजर्बा कर रही है और भी जितने किस्म के दस्तूरुल अमल और जितने किस्म के निज़ाम मुमकिन हों ज़हन-ए-बशरी से वो सब तजर्बा कर ले।
आखिर में उसके लिए कोई राह बचेगी नहीं। आखिर में ये ज़हन बशरी इसी नतीजे पे पहुँचेगा कि कुर्सी इख्तदार पर जो शख्स हो उसे मासूम होना चाहिए, और उस दहाने मासूम से जो हुक्म मिले उस पर सरे तस्लीम खम करना चाहिए। इसी नतीजे पे पूरे आलम पूरा आलम बशरियत पहुँचेगा कि अगर तौहीद हक़ समदी का हक अदा करना है तो हमें विलायत के निज़ाम को कबूल करना चाहिए। एक सलावत पढ़ दीजिए मुहम्मद। बहरहाल अल कलाम व यजुरुल कलाम, बात से बात निकलती चली जाती है। मैं मिसाल सिर्फ पेश कर रहा था कि वही इलाही जो नाजिल होती है उसके भी मरातिब हैं। एक वही वो है जो वही मतलू है, जो जुमले जो आयतें कुरान मजीद की शक्ल में तदवीन किए गए, जमा किए गए और तहदी के साथ, चैलेंज के साथ, मौजज़े के तौर पर पेश किया गया। लेकिन इसके अलावा बहुत कुछ वही के तौर पे नाजिल होता था हुजूर पर। मसलन अब इस्तदलाल यहीं पेश कर दूं, शाहिद मिसाल कुरान मजीद ने कहा है ना कि वो नबी वो है कि वमा यंतक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, वो तो अपने हवाए नफ्स से कुछ कलाम भी नहीं करते, वो वही कहते हैं जो उन पर हक़ सुबहानहु व तआला की तरफ से वही होती है। तो इसके मानी क्या हैं, इसके मानी क्या हैं कि आयत में तो है या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ऐ रसूल आप पहुंचा दीजिए जो आपके रब की तरफ से आप पे नाजिल हो चुका है। अब इस आयत के नाजिल होने के बाद जो कुछ कर रहे हैं वो भी अल्लाह की तरफ से बहसे बतौर वही उन पे नाजिल हुआ है। ठहरो, कब ठहरो, कितनी देर तक ठहरो। देखो हमेशा तुम नाके पे खुतबा देते हो, आज नाके पे खुतबा ना देना, आज कजामों का मिंबर बनवाओ और सिर्फ यूं ही नहीं कह देना मन कुंतु मौला फअलीयुन मौला, अली को भी मिंबर पर अपने साथ खड़ा करो ताकि ये मुअजजा दुनिया देख ले कि एक वक्त में दो सूरज भी नमूदार होते हैं। इरशाद फरमा रहे हैं ये है वही इलाही, मगर ये वही गैर मतलू है, ये वो वही है जो हुजूर को की गई है और बतौर तहदी मुअज्जे के तौर पर मतन कुरान में दाखिल नहीं है। और हमारे यहाँ तो वही के मरातिब हैं। और इसी तरह ये ज़रूरी नहीं कि अगर कोई नबी नहीं है तो उस पर वही नहीं आ सकती। इसी कुरान मजीद में लफ्ज़ वही के साथ अल्लाह के मुख्तलिफ मखलूक़ात की तरफ वही के नज़ूल का ज़िक्र है। शहद की मक्खी के ऊपर भी अल्लाह वही फरमाता है। और हमारा लफ्ज़ वही कुरान मजीद है, तो इसके मानी क्या हुए कि वही के मरातिब हैं। जनाब मूसा नबी थे मगर कुरान मजीद कहता है कि हमने मादर मूसा को भी वही की। और हमारे यहाँ तो अम्बिया की फहरिस्त में मादर मूसा का नाम तो नहीं है,
लेकिन वही हुई। अब अगर इसी तरह हम किसी खातून मुखद्दरा को ये समझें कि जिब्राइल उनके पास आते थे, तो ये शिर्क फिन नबूवत नहीं आए, ये उस खातून का मर्तबा है कि पैगंबर के जाने के बाद बतौर वही कुरानी लेकर जिब्राइल कोई आयत नहीं आए, मगर जब तक फातिमा जिंदा रहीं जिब्राइल बराबर आते रहे। अब ये कुरान वो है जो तहदी के साथ, चैलेंज के साथ और बतौर मुअज्जज़ा पेश किया पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। उसके अलावा ख़ुद हुजूर पे जो वही नाजिल हुई इस कुरान के अलावा, उसको जिन लोगों ने जमा किया उसका नाम रखा अहादीथ कुदसिया। मगर देखो कुछ राज ऐसे हैं जो तुम्हें नहीं बताए हैं, अगर समझना हो तो वहाँ जाओ। अल्लाह, निज़ाम समझ में आ रहा है? कैसा तहदार निज़ाम है, कैसा तहदार निज़ाम है। ये तहदारी क्यों है? तहदर तह असरार हैं, तहदर तह राजहाय मशीयत हैं, तहदर तह राजहाय कुदरत हैं। हिकमत इलाहिया तशरीई की, तशरीई की दुनिया सुपुर्द कर दी जनाब मूसा के, और उसके साथ साथ एक आलम सुपुर्द कर दिया जनाब खजर के, तुम्हें ये करना है। इसी अंदाज से गुफ्तगू जारी रही तो आज बहुत तवील हो जाएगी, लेकिन मुझे अंदाज़ा है आप हजरात आज जाहिर है कि आपकी कैफियत भी कुछ और है और मेरी भी कैफियत कुछ और है, इसलिए बस दो तीन फकरे अर्ज़ करके माले मजलिस की तरफ आता हूँ। आका सैयद शुहदा अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन, चंद वाक़ियात की तरफ इशारा करूँ से। आप खामोश रहते थे ज़्यादातर, लेकिन मस्जिद नबवी में एक कुर्सी थी मुस्तकिल जिस पर आप तशरीफ़ फरमा होते थे और दर्स कहा करते थे। मुआविया से पूछा गया कि हुसैन कहाँ मिलेंगे, तो कहा मदीने जाओ, मस्जिद नबवी में जाओ और देखना वहाँ मुख्तलिफ हलके होंगे, मुख्तलिफ हलके दर्स के, लेकिन जो सबसे बड़ा हलका हो और जहाँ लोग इस तरह बैठे हों कि उनके ऊपर एक ख़ास हैबत तारी हो, जैसे मालूम होता हो कि उनके सरों पे तैर बैठे हुए हैं, वो हलका हुसैन इब्ने अली का हलका होगा। आपकी हैबत, आपका जलाल, फैज़ान इल्मी मस्जिद नबवी में दर्स इरशाद फरमाया करते थे। ये दर्स उमूमी होता था, उसके बाद खसूसी अफराद की तरबियत किया करते थे, यहाँ असरार इल्का फरमाते थे। और ये साहिब असरार अफराद जो आका हुसैन इब्ने अली के साहिब असरार थे, इनमें से हबीब हैं, इनमें से मुस्लिम इब्ने उसैजा हैं, इनमें से जॉन है ग़ुलाम अबू ज़र, इनमें से बहुत से अफराद हैं जो हामिले असरार हैं। कभी कभी अवामुन्नास में आपके इल्म का इजहार हो जाता था, किस हैसियत से? अब इन तमाम शऊन को, इन तमाम पहलुओं को समेट कर आप कह लीजिए कि ये मज़ाहिरे विलायत उज़्मा हुसैन है। आका हुसैन को जो विलायत हासिल थी ना, विलायत कुबरा, विलायत उज़्मा, तो विलायत के मज़ाहिर इसी तरह होते। आपने एक मरतबा अपने ग़ुलामों को मदीने ही में, अपने ग़ुलामों को ताकीद की कि देखो, वो बताया करते थे किस वक्त घर से निकलना, किस वक्त ना निकलना, किस वक्त जाना काम करने के लिए, किस वक्त ना जाना। तो एक मरतबा कहा कि देखो, कल तुम लोग ना निकलना, ना जाना जिस मुहिम पर, जिस काम के लिए जाना चाहते हो। ग़ुलाम तो ग़ुलाम, उस दिन उन्होंने नाफरमानी की, वो समझे कि आका का हुक्म नहीं है, एक मशवरा है, और निकल गए। और जितने निकले थे सबके सब कत्ल कर दिए गए।
आपको इत्तला मिली, सदमा हुआ, हज़रत अपने घर पे तशरीफ़ फरमाए, वो ग़ुलाम गए कत्ल हो गए, हज़रत के पास वाली मदीना का पैगाम आया ताज़ियत के लिए कि या अबू अब्दुल्ला, या अबा अब्दुल्ला, मैं आपकी ख़िदमत में ताज़ियत पेश करता हूँ, आपके कई लोग आज किसी हादसे में कत्ल हो गए। कहा नहीं, मैं आ रहा हूँ, मुझे मालूम है किसने कत्ल किया है। पहुंचे उस वाली मदीना के पास, उस वाली मदीना के खास लोगों में से एक शख्स वहीं खड़ा था। वाली मदीना ने फिर कहा, अबू अब्दुल्ला, मुझे बहुत अफसोस हुआ इस वाक़े का। कहा नहीं, सिर्फ अफसोस काफ़ी नहीं है, इसका इंतकाम होना चाहिए, कसास लिया जाएगा। कहा मालूम ही नहीं कि कौन है। कहा मुझे मालूम है कौन है, और जो लोग कातिल थे उनमें ये शख्स भी शरीक है जो तेरे ख़ास आदमियों में है। आप गौर फरमा रहे हैं, ये किस तरह इजहार हो रहा है इल्म का। ऐसा नहीं लग रहा है कि कोई रश के खिजर है जो गुफ्तगू कर रहा है। और उसके बाद फिर ये वाकया आगे बढ़ा और उसने एतराफ़ किया, और जो लोग उसके शरीके जुर्म थे वो सब के सब गिरफ्तार करके लाए गए और कसास लिया गया। ये मामूली सा वाकया है, ये इनका कारनामा नहीं है। इसे आप मुअज्जज़ा और करामात हुसैनी शुमार ना करें। ये हामिले राज़हाए कुदरत इस तरह से थे कि इनके इंतहाई मामूली से मुआमलात में से ये एक कैफियत है। कोई कहीं हो, किसी आलम में हो, लेकिन अगर वली ये खुदा चाहे कि उसकी कैफियत जान ले तो उससे पोशीदा नहीं रह सकती, ना माजी की कोई बात उससे पोशीदा रह सकती है, ना हाल की, ना मुस्तकबिल की। ये होता है इमाम बरहक, जिसे हम इमाम बरहक कहते हैं। दुनिया जिसे इमाम तस्लीम कर लेती है अपने तौर पर, उसकी बेचारगी तो अक्सर निगाहों के सामने आती है। बस अब सिर्फ सरसरी तौर पे एक हवाला दे दूं। मसलन एक साहब इंतहाई जाहो जलाल के साथ कुर्सी इख्तदार पर फायज थे, और उनके पास एक शख्स आया, उसने एक मामूली सा सवाल किया, मामूली सा सवाल। शर्मिंदा हो गए, नादिम हो गए, सर झुक गया, कहा मुझे जवाब नहीं मालूम है। कहा फिर मेरा मसला कैसे हल होगा। ये गुफ्तगू हो ही रही थी कि अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम तशरीफ़ लाए। और साथ में इमाम हुसैन है उस वक्त, इमाम हुसैन है, बचपने का आलम है, नौखेज एक बच्चा नजर आ रहे हैं। उस साहिब इख्तदार ने तवज्जो दिलाई कि आप इनसे पूछ लीजिए। हज़रत अमीरुल मोमिनीन से उन्होंने पूछा तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई तुम इस बच्चे से पूछ लो। वो परेशान हो गया साहिल, और उसने पहले तो ये कहा कि अजब मसला है, मेरा एक सवाल है और आप में से कोई जवाब ही नहीं देना चाहता। इन्होंने आपकी तरफ तवज्जो दिलाई और आपने इनकी तरफ तवज्जो दिलाई, अब मैं इस बच्चे से क्या पूछूँ। तो उसके इर्द गिर्द जो लोग बैठे थे, कहा अदब से गुफ्तगू करो, ये कोई आम बच्चा नहीं, फर्जंद रसूल है। ये कोई आम बच्चा नहीं है, ये फर्जंद रसूल है। और फिर जब वो मुतवज्जे हुआ तो सरकारे सैयद शुहदा ने, हज़रत अबू अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम ने उस वक्त मुफस्सल जवाब दिया उसका, एक छोटे से सवाल का मुफस्सल जवाब। बस मैं हवाले अर्ज़ कर रहा हूँ। और शऊन विलायत में इजहार एजाज पर आ जाएं तो क्या कैफियत थी कि आका के पास एक जवान बेटा था, जब आपकी इमामत का ज़माना है, बेमौसम एक फल की फरमाइश कर दी, बेमौसम
और आप मस्जिद में तशरीफ़ फरमाएं, आपने सुतून मस्जिद पे हाथ मारा और लोगों ने देखा कि फिर वो सुतून मस्जिद न था, एक शजर था और उसमें वो फल मौजूद था जो बेटे की ख्वाहिश थी, फल लिया और बेटे को इनायत फरमा दिया। ये बेटा था बहुत कीमती आका का, हमारे बिरादर मुअज़्ज़म जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा सैयदुल क़द्र रज़वी तशरीफ़ फरमाएं, जो ज़ाहिर है मेरे उस्ताद भी हैं और शेख़ हदीस भी हैं, मैं अर्ज़ कर चुका हूँ, इनके उस्ताद ने अपनी किताब में ये वाक़या लिखा है जो इनकी रिवायत से मैं अर्ज़ कर रहा हूँ आपके सामने। परवरदिगार इनका साया बरकरार रखे, सेहत व आफ़ियत, और आप तमाम हजरात को सेहत व आफ़ियत अता फरमाए, और जो मिशन इनका है परवरदिगार उसे पूरा करें। आप सब हजरात मिलकर मस्जिद इमाम अली अलैहिस्सलाम की तामीर में हिस्सा लें, परवरदिगार आप सबको तौफीक अता फरमाए। रिवायत यह है कि एक शख्स आया मदीने में, हुजूर अलैहिस्सलाम का विसाल हो चुका है, वो दूर से आया है, यहूदी है और पढ़ा लिखा यहूदी है, उसके पास भी कुछ असरार तौरात महफूज हैं, तौरात और तफसीर तौरात लेकर आया है। मदीने में आया और उसे मालूम नहीं है कि हुजूर का विसाल हो चुका है। उसने पूछा कि तुम में मोहम्मद कौन है, तो सब गिरिया करने लगे, अस्हाब गिरिया करने लगे। उसने कहा मैंने कोई अजियत पहुंचा दी तुम्हें, क्या सबब है? कहा नहीं, तुमने अजियत नहीं पहुंचाई, लेकिन तुम्हारे सवाल ने हमारा गम ताज़ा कर दिया। हुजूर अब हमारे दरमियान नहीं है। कहा फिर मेरी मुश्किल कैसे हल होगी? मैं तो हुजूर से मुलाकात करके इस्लाम कबूल करने की नीयत से आया हूँ। मैं बहुत मुख्तसर कर रहा हूँ, खुलासा रिवायत यह है कि वहाँ एक बुज़ुर्ग उठे और उन्होंने कहा कि अगर तू हज़रत से मुलाकात करना चाहता है तो मैं तुझे एक मंजिल पे ले चलता हूँ। मुमकिन है उसने सवाल किया हो कि ये कैसे मुमकिन है, अभी तो तुम कह रहे थे उनका विसाल हो चुका है, अभी कह रहे हो चलो हम मुलाकात करा दें। लेकिन वो लेकर दरे हज़रत अबू अब्दुल्लाह हुसैन पर आए। आका हज़रत इमाम हुसैन तशरीफ़ लाए, दरे खाना पर आने वाले का सवाल सुना, उसने कहा मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे रसूल की ज़्यारत करूँ। क्या तुम्हारे पास कोई तस्वीर है रसूल की? ये तस्वीर बनाने का फ़न बहुत पुराना फ़न है, बहुत से अंबिया की तस्वीरें बनाई गई थी, महफूज थी, तो ये तस्वीर बनाने का फ़न बहुत कदीम है। उसने कहा कोई तस्वीर है पैगंबर की तुम्हारे पास? हज़रत ने उसको बिठाया और बैतुल शरफ में तशरीफ़ ले गए, अपने इस बेटे को बुलाया जिसका नाम अली था, सर पे रसूलुल्लाह का अमामा रखा, बर में रसूलुल्लाह की कबा पहनाई, दोष पर रसूलुल्लाह की रिदा डाली, जुल्फों को रसूलुल्लाह के अंदाज से संवारा और लेकर बाहर तशरीफ़ लाए। उसने अपने सहीफे खोले, एक एक अलामत रिसालत की देखता रहा और उसने कहा कि जितनी अलामतें इस किताब में लिखी हुई हैं तुम्हारे रसूल के शमाइल, वो सब बिल्कुल मुताबिकत करती हैं। कैसा मुबारक है ये बच्चा, आका इमाम हुसैन के हाथों पे मुशर्रफ बे इस्लाम हुआ और जब जाने लगा खुश मसरूर, तो उसकी नज़र पड़ी आका के चेहरे पर, देखा इमाम हुसैन की आंखों से आंसू बरस रहे, रीश मुबारक आंसुओं से तर,
उसने कहा फर्जंद रसूल अबू अब्दुल्ला क्या मैंने कोई अजियत पहुंचाई, आपको बहुत जहमत हुई, बहुत मशक्क़त हुई? कहा नहीं, मुझे कोई अजियत नहीं हुई, कोई मशक्क़त नहीं हुई, मैं तो खुश हूँ मसरूर हूँ कि तू नूर ईमान से मुनव्वर हुआ, तू मुशर्रफ़ बे इस्लाम हुआ। लेकिन जाते जाते इतना बता दे, ऐसा हसीन बेटा तेरे पास होता तो तू अपने बेटे की किस अंदाज़ से हिफाजत करता? का खुदा की कसम मैं इस तरह हिफाजत करता कि किसी की नज़रें बद न लगने पाए, कोई गजंद न पहुंचने पाए, कोई अजियत न पहुंचने पाए। आका ने फरमाया हाँ मगर तुझे मालूम है कि मेरी उम्मत इस बेटे के साथ क्या करेगी? और उसी मौके पर हजरत इमाम हुसैन ने यह फरमा दिया था, एक दिन वो आएगा जब मैदान करबला में मेरा ये चांद सा बेटा शबी है रसूल, इसके सीने पे ऐसा बर्छी का फल लगेगा जिस जख्म की ताब ये ना ला पाएगा। अजरकुम अल्लाह, आज शबे आशूर है, शबे आशूर है, आज इस अज़ा खाने की रिवायत के मुताबिक दो दो शहादतें, मुझसे कहा गया कि आज ही अली अकबर की शहादत का कुछ बयान कर दीजिए और हजरत अली असगर की शहादत का बयान कर दीजिए। मैं ये अर्ज़ करूँगा आइंदा से इस तरतीब को तब्दील करें। करबला का तो कोई भी वाकया हो बहुत अजीम है, मगर ये दोनों शहादतें बहुत अजीम, दोनों शहादतों का बयान एक मजलिस में खतीब के ऊपर बहुत गर्म होता है, दिल में ताकत नहीं होती। अकबर की शहादत, दुश्मन रावियों ने लिखा है कि खैमगाह से निकलने वाला ये वो जवान था जिसे निकलने में बहुत ताखीर हुई, बार बार खैमे का पर्दा उठता था और गिरता था, बार बार दर खैमा का पर्दा उठता था और गिरता था, इसलिए कि बीबियां राजी न थीं, कोई बीबी राजी न थी कि अकबर को खुदा हाफिजी कहें। अकबर बीबियों से रुख्सत होकर बाबा से रुख्सत हुए तो बस बाबा का ये जुमला याद होगा ना, तकरीबन हर खतीब आपके सामने जिक्र करता है, आका हुसैन ने अपनों से कहा ना परायों से, दोस्तों से कहा ना दुश्मनों से, दोनों हाथ उठा के खुदा को गवाह किया, अल्लाहुम्मा शहद अला हाउलाइल कौम برز إليهم غلام أشبه الناس برسولك خلقا وخلقا ومنطقا। ए परवरदिगार तू गवाह रहना, अब इस कौम की तरफ वो जवान जा रहा है जो शबी है तेरे रसूल की, रफ्तार में, गुफ्तार में, अखलाक में, सीरत व किरदार में, और ए परवरदिगार तू जानता है हमारे दिल की कैफियत, जब भी दिल चाहता था कि तेरे रसूल की जियारत करें तो हम इस बेटे को देख लिया करते थे। अकबर को रुख्सत किया, बस शायद मैं हक बयान अदा ना कर सकूं, शायद मैं हक बयान अदा ना कर सकूं। बहुत से खुतबाए मिंबर हुसैनी ने ये बात आप तक पहुंचाई है, लेकिन किस कदर अलमनाक कैफियत है और किस कदर पुर असर मुरक्का है ये। अली अकबर जब बाबा से रुख्सत होके मैदान की तरफ जाने लगे तो जाहिर है पियादा नहीं जा रहे थे, घोड़े पर जा रहे थे, सवार थे, घोड़े को एड़ लगाई, घोड़ा जब चला जंगाह की तरफ तो जैसे कुछ महसूस हुआ अली अकबर को, पलट के देखा, देखा
ये होता है कुर्बान का, हमें कुर्बानी आगे आगे होती है, जो कुर्बानी पेश करता है वो पीछे पीछे होता है। और बेटे अगर तुम साहिब औलाद होते तो तुम्हें अंदाजा होता कि इस सिन और साल में जवान बेटे की जुदाई आसान नहीं आए। अकबर रुखसत हुए। मैं बहुत माजरत चाहता हूँ, बहुत मुआफ़ी चाहता हूँ आप सब हजरात से भी, आका सैयदु शुहदा से भी। हक़ मसाइब अदा नहीं कर सकूँगा, बस अब एक जुमला कहकर गुफ्तगू तमाम कर रहा हूँ। शीर खार के मसाइब कल आशूरा की मजलिस में बयान करूँगा। आप मातम करेंगे, आप शबीह ताबूत उठाएंगे, आप शबीह ताबूत उठाएंगे। किसकी शबीह ताबूत?